हेलो एवरीवन, दिस इज़ द सेकंड पार्ट ऑफ चैप्टर 13 ऑफ ईवीएस। नाउ टिल द बोतल अ लिटिल बिट यू विल सी क्लियर बबल्स ऑफ एयर कमिंग आउट ऑफ द बोतल, सो वी कैन से दैट एयर वॉज फिल्ड अप इन द एम्प्टी बोतल। ओके, मीन्स व्हेन अ पर्सन हैव कंप्लीट पोर द वॉटर इन द बकेट एंड आफ्टर दैट अगेन ही इज ट्राइंग टू फिल इट अगेन विद द कंप्लीट फुल ऑफ बकेट, देन वॉट ही फाइंड दैट इन द बोतल व्हेन ही वॉज गेटिंग फिल विद द वॉटर, तो देयर सम बबल्स आर देयर। तो हाउ दिस बबल्स केम, दोज बबल्स केम बिकॉज ऑफ द एयर ओनली। ओके, बिकॉज एम्प्टी बोतल वॉज देयर फर्स्टली, तो इन दैट एम्प्टी एयर एम्प्टी वाटर बोतल एयर प्रेजेंस। ओके, दैट्स वाई बिकॉज ऑफ द एयर इन द वॉटर बबल्स आर देयर। नाउ वी विल स्टडी अबाउट दी वी नीड एयर। ओके, वाई वी नीड एयर, ऑल लिविंग थिंग्स नीड एयर, प्लांट्स एनिमल एंड पीपल ब्रीथ इन एयर। ओके, लिविंग थिंग्स वॉट, ऑल क्रिएचर्स एनिमल्स इंसेक्ट्स प्लांट्स ह्यूमन बींग्स, ओके एवरी काइंड ऑफ पीपल्स ब्रीथ इन एयर, वी ऑल आर टेकिंग ब्रीथ और ब्रीथ वी आर टेकिंग ब्रीथ इन द एयर ओनली। नो वन कैन सर्वाइव विदाउट एयर, विदाउट एयर वी कैन नॉट सर्वाइव अवर लाइफ, वी कैन नॉट थिंक टू लिव इन अवर लाइफ। वी ऑल्सो नीड एयर टू बर्न अ फायर, यस वैन वी वॉन्ट टू फायर एनीथिंग देन वी ऑल्सो नीड द एयर। इफ यू कवर अ बर्निंग कैंडल विद अ ग्लास, एज यू कैन सी द एक्सपेरिमेंट इज देयर, दिस कैंडल इज देयर। ओके, फर्स्टली दिस कैंडल इज गेटिंग बर्न। ओके, आफ्टर दैट वन पर्सन हैज कैप्ट अपर साइड ऑन दैट कैंडल वन ग्लास कैप्ट। ओके, वन ग्लास वन कैप्ट ही हैज कैप्ट आफ्टर द बिकॉज राइट नाउ व्हेन इट वाज गेटिंग एयर देन इट वाज कंप्लीटली बर्निंग ऑन, व्हेन व्हेन वी हैव कवर इट इन द कंप्लीट ग्लास बोतल देन इट स्टॉप वर्किंग, इट इज कंप्लीटली लेट ऑफ। ओके, देन यू कैन सी हियर द कैंडल बर्न्स फॉर सम टाइम देन द फ्लेम गोज ऑफ। ओके, दिस हैपन्स बिकॉज द कैंडल नीड्स एयर टू बर्न, कैंडल ऑल्सो नीड्स एयर फॉर बर्निंग। When the glass covers the candle, air does not reach the flame. Okay, when the glass we have kept, the downside we have completely covered, now air will not pass from here, that's why the candle will not burn it again. So the candle does not burn any more. Okay, this is the experiment of the keeping air clean. Okay, as we are keeping everything clean, same manner we should keep the air also clean. So now we will study in this paragraph about how we can keep the air clean. Since air is necessary to live, so we must keep it clean also. Yes, very nice, because we all are taking air okay in the atmosphere, or in the atmosphere in the presence of air only we are taking the breath. If that air will be polluted, then it will be harmful for us also, because if we will take breath in the harmful air, polluted air, then it will affect us a lot. That's why we should take air, okay, in the very good atmosphere, and air must be clean also. Air becomes polluted due to smoke of cars. Now how air is getting polluted? If we are seeing this, there are nowadays so many vehicles are there, every person are using car, motorcycle, scooter, Activa, okay, truck, train and many other things they are using. Okay, by that what is incoming? By that smoke used to increasing day by day, so if smoke will increase day by day, then our air will get polluted also. So buses and factories, okay, we are getting smoke from the factories also. As you can see in the flavor, there are so many factories are there, the person are making the glass bangles. Okay, then they are also with the help of chimney, they are completely taking out the smoke. So if that smoke will completely mix in the air and we will take breath in that air, then we will get polluted also. That's why we should clean the air. This air can make us sick. If we will take breath in the polluted air, then that air can get us sick also. Here are some ways in which we can keep the air clean. 3 points are given here. We will study about these 3 points. See everyone. We should get pollution of our vehicles checked regularly if they give out too much smoke. Okay, if we are using any vehicles, okay, and that vehicles are removing, are taking out so much smoke, then we should see it regularly. If it is increasing, it is giving so much smoke, then we should take it repair also.
ओके विद द हेल्प ऑफ दैट आवर एयर कैन बी क्लीन. वी शुड बिल्ड आवर फैक्ट्रीज फार अवे फ्रॉम द रेजिडेंटल प्लेसेस. ओके इफ इन एनी सिटी फैक्ट्रीज आर देयर देन फैक्ट्रीज शुड नॉट बी इन द रेजिडेंटल प्लेस. रेजिडेंटल प्लेस मीन्स वेयर हाउस होम एंड शॉप शुड टू बी इन द मार्केट प्लेस. इट शुड नॉट बी बिकॉज देयर पीपल यूज टू लिव. और इफ पीपल विल लिव देयर इन द रेजिडेंटल प्लेसेस देन दे आर नॉट एबल टू टेक द ब्रीथ प्रॉपरली इन द पॉल्यूटेड एयर. दैट्स वाई ऑल फैक्ट्रीज मस्ट बी आउट ऑफ दिस सिटीज. ओके थर्ड इज गिवन हियर वी शुड ग्रो प्लांट्स नियर आवर हाउसेज एंड स्कूल्स. प्लांट्स हेल्प टू मेक द एयर क्लीन. ओके हियर इज गिवन वी शुड ऑलवेज ग्रो सो मेनी काइंड ऑफ प्लांट ऑल्सो इन अवर हाउस एंड एज वेल इन द स्कूल एंड पार्क. ओके बिकॉज प्लांट हेल्प अस टू मेक द एयर क्लीन. इफ प्लांट्स विल बी देन वी विल गेट द फ्रेश एयर. ओके इफ फ्रेश एयर वी विल गेट देन वी कैन टेक इन अ प्रॉपर ब्रीथ. ओके वी विल टेक प्रॉपर ब्रीथ देन वी विल बी हेल्दी ऑल्सो. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड. थैंक यू.